So here is my laptop. So Yes. if you guys want to come to repair your laptop, you can come to this market. हम आज जा रहे हैं अपना लैपटॉप ठीक करवाने के लिए. व्लॉग में देखिएगा किस तरह हम जा रहे हैं, ठीक है? ओके. अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग. आज की अपडेट ये है, हम आज जा रहे हैं अपना लैपटॉप ठीक करवाने के लिए. व्लॉग में देखिएगा किस तरह हम जा रहे हैं, ठीक है? ओके, स्टे ट्यून्ड. ये देखें जी, ये बस स्टॉप है और यूनिवर्सिटी के बाहर से भी बस स्टॉप से आप 360 नंबर बस या कोई भी बस जो फुबुख वाली साइड पे जाती हो वो आप लेके उस तरफ जा सकते हैं. लेकिन आई प्रेफर कि पैदल वॉक की जाए, तो इस वजह से हम पैयाँ चल रहे हैं. एंड इट विल टेक, अगर आप पैदल जा रहे हैं तो मेरा ख्याल है 15 से 20 मिनट लग जाएंगे. लेकिन अगर बस से जाते हैं तो हार्डली 5 से 10 मिनट में आप पहुँच जाएंगे. नहीं जी, तो हम इस चौक में पहुंच गए. अगर यहाँ सीधे चले जाओ तो हुनान नॉर्मल यूनिवर्सिटी आई थी, और यहाँ मुड़ जाओ तो वो जो है रिपेयरिंग वाली शॉप आ जाएगी एक्सपेक्टेडली. अगर आप न्यू लैपटॉप लेना चाहते हैं, मोबाइल लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक मार्केट है, ठीक है? ये जगह जाती है फुबुख वाली साइड पर, ठीक है? चंगशा का वेदर जी बड़ा कोई अनप्रिडिक्टेबल सा होता है. तो अभी पिछले दिनों में -1 तक गया है, और जो भी साथी या जो लोग आ रहे हैं वो इस चीज़ को ध्यान में रखें कि कभी बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है, कभी दरमियाना, और कभी गर्मी भी हो जाती है. लेकिन क्योंकि ये विंटर है तो इसमें गर्मी वाला तो तस्वुर नहीं है. लेकिन आज का जो टेम्परेचर है ना वो है 15, ठीक है? अभी 15 चल रहा है, इसी वजह से हम फिर रहे हैं, वरना तो -1 पे बाहर निकलने का भी दिल कम ही करता लोगों का. अच्छा जी, ये वो रोड है जहाँ से मारे थे, ठीक है? और ये पहले टर्न आया और यहाँ पे है कहीं पे मार्केट, सही है? ये शॉप्स आ गई हैं. ये कुछ मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप है, ये देखें, मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप्स हैं, और अंदर ही लैपटॉप रिपेयरिंग के शॉप्स भी हैं, सही है? ये देखें, हाँ इधर आए हैं. So here is my laptop. So Yes. if you guys want to come to repair your laptop, you can come to this market. Here you are, the small one. So from there you come inside, and this is the shop. These guys are really good. If you are worried about your laptop or something happened to your laptop, then you can directly come here and repair your laptop. Okay, thank you so much. So guys, I come from there, and here you look. This one is the river side, and here you are, the market. Okay, so it's easy to reach here. Better if you want to do a bit walk, you can come here directly. For me, I had given my laptop. There is a motherboard issue, so I can get it tomorrow. This is the road. This is the first turn toward river. There is a road, and have a look at there. This one is a market. Like, okay, if you want to repair mobiles and laptops, so here is the market. लैपटॉप का मदरबोर्ड का इशू हो गया, और उसके लिए इनको अकॉर्डिंग टू देम 4-5 घंटे लगने उसको ठीक करने में. तो वो कह रहे थे अभी जो है 5:30 हो रहे हैं, तो वो कह रहे थे कि अब सुबह ही मिलेगा. तो मैंने इनका वीचैट ले लिया, तो सुबह जब हो जाएगा तो ये मुझे लैपटॉप वापस कर देंगे, सही है? तो ये है सिनेरियो, ये है स्कीम. ओके, तो गाइस अभी लैपटॉप दे दिया हुआ है और कल मिलेगा. अभी हम जनाब वापसी अपनी डॉम की तरफ, और ये पाथ आपको दिखाया था, अपने सफ़र को रवा दवा करते हुए इस बिल्डिंग को जी जो कहते हैं ना, मैं आपको बताता हूँ. ये बिल्डिंग देख लें, ये एक बिल्डिंग है, यहाँ पे BBQ लिखा हुआ है, ठीक है? इसको कहते हैं बूबू काव, ठीक है?
समझ आइएगा क्या कहते हैं फूबू का। तो ये बिल्डिंग है, यहाँ से टर्न हो जाए तो आप फूबू खो वाली साइड में चले जाते हैं, और अगर यहाँ सीधे चले जाएं तो ये हुनान नॉर्मल यूनिवर्सिटी की तरफ चले जाते हैं। सही है। So guys, if you are planning to come to this market, you can also take subway, Fubuko station, and go straight. You will find the market. So that is also an easy way. Okay. So guys, finally today I come to bring my laptop and let you know either it's done or not. Okay. So here's the market. So let's get in and check either it is done or not. So finally guys, my laptop is repaired and he is going to close. 哎，这个轴都帮你修了没有？这个轴。它的灯还没关吗？我知道，我不管。我带着手。妈妈，我怎么找到了钥匙？ So guys, this shop opens at 9 o'clock and close at 6:30 to 7 p.m. So if you are planning to come, so you will come at this time. My laptop is repaired and they are enjoying. Yeah. Guys, my laptop is repaired. Shishia. Thank you so much. See you next time. See you. Okay, if you guys want to come here, okay? I can share this lady WeChat here, okay? Bye.